वेलकम टू हेल्थ और जिंदगी चैनल, जहां हम हेल्थ और जिंदगी से जुड़ी बहुत सारी काम की बातें आप तक पहुंचाते हैं। पेशेंट्स वेंटिलेटर पर हैं, ये सेंटेंस हमने आजकल न्यूज में इतना ज्यादा सुन लिया है कि हम लोग कैजुअल हो गए हैं, हमें इसकी सीरियसनेस का अंदाजा ही नहीं है। इसीलिए हमें ये जानना बहुत जरूरी है कि वेंटिलेटर काम कैसे करता है। हम में से कुछ लोग इस कोविड-19 की बीमारी को सीरियसली नहीं ले रहे हैं। हम समझते हैं कि क्या फर्क पड़ता है, थोड़ा सा फ्लू या कोल्ड जैसे सिम्टम्स होंगे, हॉस्पिटल चले जाएंगे, वेंटिलेटर लगा देगा डॉक्टर, क्या फर्क पड़ेगा, हम ठीक होके घर वापस आ जाएंगे। जब आप जानेंगे कि एक्चुअली वेंटिलेटर काम कैसे करता है और ये प्रोसेस होता क्या है, तब आपको पता चलेगा कि ये सिचुएशन कितनी खतरनाक है। और जब किसी पेशेंट पे वेंटिलेटर लगता है तो वो उसके लिए एक बहुत ही डेंजरस सिचुएशन होती है। जब लोग कोरोना वायरस से ग्रसित हो जा रहे हैं, ये वायरस जब उन्हें इन्फेक्ट कर देता है तो ये सीधे उनके फेफड़ों यानी लंग्स पर अटैक कर रहा है। पेशेंट के लंग्स में पानी भर जा रहा है और म्यूकस भर जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। जब पेशेंट ठीक से सांस नहीं ले पाता है तो डॉक्टर्स मैकेनिकल वेंटिलेशन का सहारा लेते हैं। कुछ लोग इसे मैकेनिकल वेंटिलेशन कहते हैं, कुछ लोग ब्रीदिंग मशीन और कुछ लोग इसे वेंटिलेटर भी कहते हैं। आइए आज जानते हैं कि वेंटिलेटर आखिर कैसे काम करता है और ये प्रोसेस होता क्या है। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको याद दिला दूं कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए देखते हैं कैसे काम करता है मैकेनिकल वेंटिलेशन या वेंटिलेटर मशीन। जब हम हेल्दी होते हैं तो हम अपनी चेस्ट मसल्स को यूज करते हैं सांस लेने के लिए और सांस बाहर छोड़ने के लिए। जब हम सांस अंदर लेते हैं तो हम ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं, और जब हम सांस बाहर छोड़ते हैं तो हम बैड एयर या कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ते हैं। जब हम बीमार होते हैं तो हमारी ये सांस लेने की प्रणाली, जिसमें हमें एनफ ऑक्सीजन मिल रहा था पहले, अब हमें एनफ ऑक्सीजन नहीं मिलता है और इस वजह से हमारी बॉडी में परेशानियां होने लगती हैं, क्योंकि बॉडी को जितनी ऑक्सीजन की जरूरत है उतनी ऑक्सीजन उसे नहीं मिलती है। इससे बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स पर भी स्ट्रेस आने लगता है और हो सकता है कि वो ऑर्गन्स फेल होने लगे। इसलिए डॉक्टर्स वेंटिलेटर का सहारा लेते हैं। जब वेंटिलेटर किसी पेशेंट पर लगाया जाता है, यानी कि वो पेशेंट ठीक से सांस नहीं ले पा रहा था, तो अब ये मशीन उसके लिए सांस लेगी और मशीन की मदद से ऑक्सीजन उस पेशेंट के लंग्स तक पहुंचाई जाएगी, जिससे कि उस पेशेंट की बॉडी में अच्छे से ऑक्सीजन आ सके, उतनी ऑक्सीजन जितनी उसकी बॉडी को जरूरत है, और उसके बाकी सारे ऑर्गन स्वस्थ रहें। वेंटिलेटर लगाने के लिए सबसे पहले एक ब्रीदिंग ट्यूब डाली जाती है पेशेंट के मुंह में। इस प्रोसेस को इंट्यूबेशन कहते हैं। एक बार जब ट्यूब अपनी जगह पे फिट हो जाती है तब उसे वेंटिलेटर से कनेक्ट कर दिया जाता है। ऐसे कई कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से पेशेंट को वेंटिलेटर पे जाना पड़े। सबसे पहला और कॉमन कारण ये होता है जब पेशेंट को निमोनिया हो जाता है, जैसा कि आजकल कोविड-19 की वजह से हो जा रहा है। इसके अलावा अगर किसी पेशेंट में सर्जरी हुई है या वो बहुत ही ज्यादा बीमार है और उसके फेफड़े ठीक से काम नहीं कर रहे हैं, तो भी उसे वेंटिलेटर की मदद से सांस लेने में हेल्प की जाती है। डॉक्टर्स पे डिपेंड करता है कि वो इस मशीन से कितना ज्यादा ऑक्सीजन पेशेंट को दें या कितना कम दें। हर पेशेंट की अपनी नीड होती है, तो उस हिसाब से डॉक्टर्स डिसाइड करते हैं कि कितनी ऑक्सीजन पेशेंट को देनी चाहिए। वेंटिलेटर में वो ऑक्सीजन की मात्रा को एडजस्ट कर सकते हैं। आप सोच सकते हैं कि इस तरह की ब्रीदिंग ट्यूब जब मुंह से होकर फेफड़े तक जाएगी तो वो पेशेंट को कितना परेशान करेगी। पेशेंट अनकंफर्टेबल हो जाता है, असहज हो जाता है और वो खांसने लगता है, चोक करने लगता है। जब तक वेंटिलेटर लगा है पेशेंट्स कुछ खाना नहीं खा सकते, ना वो बोल सकते हैं, ना वो स्वॉलो कर सकते हैं, यानी कोई चीज निगल नहीं सकते। हम अपने थूक को हमेशा निगलते रहते हैं एक नेचुरल प्रोसेस की तरह। वेंटिलेटर पे लगा पेशेंट वो भी नहीं कर सकता, तो उसके मुंह पे एक सक्शन ट्यूब लगाई जाती है, जिससे कि उसके थूक को बाहर की तरफ फेंक दिया जाए सक्शन करके। चूंकि पेशेंट खाना नहीं खा सकता, एक और ट्यूब उसके नाक की तरफ से लगाई जाती है, जिससे न्यूट्रिशन पहुंचाया जा सके। ज्यादातर केसेस में पेशेंट को बेहोशी की दवा दे दी जाती है, जिससे कि वो बेहोशी की हालत में पड़ा रहे और इस प्रोसेस को झेल सके। डॉक्टर्स डिसाइड करते हैं कि बेहोशी का लेवल कितना होना चाहिए। कभी कभी वेंटिलेटर पे लगा पेशेंट अपने इर्द गिर्द रिश्तेदारों इत्यादि की आवाजें सुन सकता है, तो कभी कभी पेशेंट्स के रिश्तेदारों को अलाउ किया जाता है कि वो पेशेंट से बात कर सकें। लेकिन अभी कोविड-19 की सिचुएशन में ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। पेशेंट के रिश्तेदारों को बिल्कुल भी पेशेंट के पास तो क्या हॉस्पिटल तक आने की इजाजत नहीं है, और वो इस वजह से कि कहीं इन्फेक्शन फैल ना जाए। जब कोई पेशेंट बहुत ज्यादा बीमार होता है तो सांस लेना उसके लिए आसान बात नहीं है। ये मशीन वेंटिलेटर उस पेशेंट को सांस लेने में मदद करती है। पेशेंट परेशान ना हो, डिस्टर्ब ना हो जाए, पैनिक ना हो जाए, इसलिए डॉक्टर्स उसे बेहोशी की दवा देके बेहोश रखते हैं। डॉक्टर्स कंटिन्यूअसली चेक करते रहते हैं कि पेशेंट की हालत क्या है, उसकी हालत में सुधार आ रहा है या नहीं। जब डॉक्टर्स को लगता है कि पेशेंट की हालत सुधर गई है, वो अब अपने आप से सांस ले सकेगा, तब जाके ये वेंटिलेटर हटाया जाता है।
मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपकी काम की थी और ये वीडियो आपको पसंद आया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपको अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।